अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज पाकिस्तान का सेकंड टेस्ट मैच शुरू होना था, बट वो पहला दिन जो है वो बारिश की नज़र हो गया और पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में जो पहला दिन का मैच था सेकंड टेस्ट का, वो कॉल्ड ऑफ कर दिया गया है टॉस के बगैर। टॉस भी नहीं हुआ, तो जिस इट मीन्स कि पाकिस्तान की प्लेइंग 11 भी अनाउंस नहीं। जैसे कल पाकिस्तान ने अपने 12 मेंबर स्क्वाड अनाउंस किया था सेकंड टेस्ट के लिए, जिसमें शहीन अफरीदी को ड्रॉप किया गया और मीर हमज़ा को उनकी जगह शामिल किया गया और इब्रार अहमद को 12 मैन स्क्वाड जो अनाउंस किया गया है उसके अंदर उनकी जगह थी। बट आई डोंट नो वेदर ही विल बी प्लेइंग और नॉट, बट मेरे ख्याल में पाकिस्तान टीम अगर उनको शामिल किया तो वो खेलेंगे लाजमी। अब सिचुएशन इस तरह की है कि 4 फास्ट बॉलर वो खिलाएंगे या फिर वही जो हमारे पास एक सिचुएशन बनती है कि हमारे पास 6 बैट्समैन हो, 1 विकेट कीपर हो और 3 फास्ट बॉलर और 1 स्पिनर खेल रहा हो। अगर 4 फास्ट बॉलर खिलाए जाते हैं और 1 स्पिनर खिलाया जाता है तो हमें बैटिंग में थोड़ा बहुत चेंज करना पड़ेगा। और मुझे जो लग रहा है वो यही लग रहा है कि शायद बली का बकरा जो है वो सलमान अली आगा को बनाया जाए। ऑल दो अभी जो पोजीशन है, जिस बंदे की पोजीशन सबसे ज़्यादा ख़तरे में है, उनका नाम हम सबको पता है, बाबर आजम। उनको 14 इनिंग्स हो गई हैं विदाउट अ 50 प्लस स्कोर। इट मीन्स ये 7 टेस्ट मैचेस हो सके हैं। तो 7 टेस्ट मैचेस में उन्होंने कोई भी 50 स्कोर नहीं की और बहुत बहुत ही मुश्किल सिचुएशन है बाबर आजम के लिए। अगर बाबर आजम इस मैच में स्कोर नहीं करते तो उनके ऊपर और ज़्यादा प्रेशर आ जाएगा। सो आई थिंक बाबर आजम को अपनी जगह पे रिटेन किया जाएगा। शायद सलमान अली आगा को बिठाया जाए। आई होप ओपनिंग स्लॉट में से किसी को ड्रॉप ना किया जाए और शान मसूद हसन हो खुद ओपनिंग करने आ जाए और नीचे से आपके बैटिंग ऑर्डर वही रहे। आई होप साइम अयूब और अब्दुल्ला शफीक दोबारा ओपनिंग करेंगे और उसी तरह परफॉर्म करेंगे जिस तरह उनसे उम्मीद है और उनको नहीं छेड़ा जाएगा। क्योंकि पाकिस्तानी टीम की हमेशा से खासियत रही है कि प्रॉब्लम कुछ और होता है और वो किसी और चीज़ को फिक्स करने में लग जाते हैं। T20 में आपने देखा, ओडीआई में आपने देखा कि आपकी पोजीशन, आपकी जो प्रॉब्लम्स थी वो मिडल ऑर्डर में होती थी और आप ओपनिंग प्लेयर को चेंज करके बार बार चेंज कर रहे होते थे। आई होप पाकिस्तान इस तरह की कोई मिस्टेक टेस्ट क्रिकेट में नहीं करेगा। जैसन गिलस्पी ने कल जो परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें उन्होंने ये तो नहीं बोला कि बाबर आजम को शहीन अफरीदी को ड्रॉप किया गया, बट उन्होंने ये बात ज़रूर की कि वो कुछ चीज़ों पर काम कर रहे हैं और उनको उससे हमने बात की है। काफ़ी उन्होंने अल्फाज जो हैं वो उनका चुनाव बहुत अच्छा तरीके से किया, ड्रॉप का वर्ड इस्तेमाल नहीं किया, बट वी ऑल नो कि ये शहीन अफरीदी को ड्रॉप किया गया। अगर टेस्ट मैच नहीं होता या टेस्ट मैच ड्रॉ भी हो जाता है तो बांग्लादेश पाकिस्तान को सीरीज़ हरा कर घर चला जाएगा और ये पहली सीरीज़ होगी जो बांग्लादेश पाकिस्तान से जीतेगा, टेस्ट सीरीज़। इससे पहले पाकिस्तान को कभी भी टेस्ट सीरीज़ में बांग्लादेश नहीं हराया। बट जिस तरह की सिचुएशन बनती जा रही है, पाकिस्तानी टीम कभी यूएसए से आ रही है, आयरलैंड से हम आ रहे हैं, जिम्बाब्वे से हम रिसेंट टाइम्स में बहुत आ रहे हैं। तो बांग्लादेश अगर हमसे टेस्ट सीरीज़ जीत के चला जाता है तो ये कोई अनहोनी बात नहीं होगी, क्योंकि पाकिस्तानी टीम की परफॉर्मेंसेस बहुत नीचे जा चुकी हैं। पाकिस्तान का जो होम रिकॉर्ड है लास्ट कुछ अरसे का वो 9-0 है, 9 लॉसेस एंड 0 विन। आपने कोई मैच भी नहीं जीता एट योर होम। ये तो वो सिचुएशन हो चुकी है कि ऐसा ना हो कि आपसे टेस्ट स्टेटस ले लिया जाए, बट आई होप ऐसा कि कोई सिचुएशन ना है कि आपसे टेस्ट स्टेटस से छीन जाए, क्योंकि पाकिस्तान की जो होम की परफॉर्मेंसेज है वही बहुत बुरी है। आप अवे में जाके क्या करेंगे? अभी आपने साउथ अफ्रीका जाना है। साउथ अफ्रीका में तो वैसे ही बाउंसी ट्रैक्स होते हैं, उनका बॉलिंग अटैक वैसे ही बहुत स्ट्रॉन्ग है और हमारे जो बैट्समैन हैं वो हमेशा बाउंस में स्ट्रगल करते हैं। तो ऐसा ना हो कि वो वहाँ पे जाके भी हम टेस्ट सीरीज़ हार जाएं और हर कोई ये एंटिसिपेट कर रहा है कि वहाँ पे जाके हम टेस्ट सीरीज़ हारेंगे। इवन जो वेस्ट इंडीज़ की टीम ने पाकिस्तान आना है, अगर वेस्ट इंडीज़
अपने पोटेंशियल पर खेल गया तो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को भी एक टेस्ट मैच हराया था, आपको याद होगा। शमाया जोसेफ ने उसमें बहुत अच्छी बॉलिंग की थी। तो अगर वो अपने पोटेंशियल पे खेल गए और अगर वो यूनिटी के साथ खेल गए तो यू नेवर नो कि पाकिस्तान को वेस्ट इंडीज़ भी अपने आप के होम ग्राउंड पे आके हरा जाए। तो आई होप पाकिस्तान की सिचुएशन कुछ बेहतर होगी, कुछ अच्छे डिसीजंस लिए जाएंगे जिसकी बेस पर पाकिस्तान की परफॉर्मेंसेस को कुछ बूस्ट मिलेगा और वो जो हमारी एक लेगेसी है, इतनी पुरानी लेगेसी है, उसमें हमें कम से कम ये दिन नहीं देखने पर मिलेंगे कि हम होम पे टेस्ट मैच जीत नहीं पा रहे। सो लेट्स होप कि कल का दिन का प्ले होता है कि नहीं, क्योंकि जिस तरह के मौसम की सूरत हाल है, बारिशें हो रही हैं और पिंडी स्टेडियम की जो ड्रेनेज सिस्टम है वो भी आपको पता है। तो आई होप कल का डे का प्ले जो है वो प्रॉपर हो और 4 दिन में अब देखते हैं कि पाकिस्तानी टीम किस तरह रिजल्ट ओरिएंटेड मैच बनाती है। सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट। वीडियो पसंद है तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को टैग कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आई नीड योर सपोर्ट। सो थैंक यू।